الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ حصہ بہت مشکل ہے سنانے کے لیے, مگر آج کی تاریخ کے مناسبت سے اور بہت سارے سبق جو آج ہماری زندگیوں کے لیے ضروری ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے ان 81 ڈیز کے سلسلے میں آپ کے سامنے انشاءاللہ آج گفتگو ہوگی. یہ 81 ڈیز کے آغاز سے پہلے قریب 2 سال پہلے ہم جاتے ہیں. 8 ہجری ہے, رمضان کا مہینہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 کے لشکر کے ساتھ مکے میں داخل ہوتے ہیں, مکہ کو فتح کرتے ہیں, کعبے کو پاک کرتے ہیں, اور کعبے پہ ٹھہر کر بلال رضی اللہ عنہ جو پہلے غلام تھے, اب ایک نئی صبح کا آغاز انداز میں ہوا کہ وہ آدمی جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی اس کا اتنا مقام بلند ہوا کہ وہ کعبے پر ٹھہر کر عذاب دے رہا ہے. اور جب مکہ فتح ہوا تو اللہ تعالیٰ نے سورۃ النصر نازل کی, اذا جاء نصر اللہ والفتح. اور یہ سورت جب نازل ہوئی تو کچھ لوگ تھے صحابہ میں جو رونا شروع کیے. ان کو اندازہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن مکمل ہو چکا ہے, اور اس میں سب سے کم عمر کے جو تھے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ, جن کو وہ معنی سمجھ میں آ گئے کہ سورہ کے معنی یہ ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب اس دنیا میں زیادہ دن تک رہنے والے نہیں ہیں. ابو بکر رضی اللہ عنہ اور ایک بڈھیا بھی اس سورت کو سمجھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کو فتح کر کے جب مدینہ واپس آتے ہیں, بہت سارے اور ڈیلیگیشنز کے کام ہوتے ہیں, اور بھی کچھ فتوحات کے اور بھی کچھ غزوے ہوتے ہیں. 10 ہجری رمضان آتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معمول کے مخالف اس رمضان میں 10 دن کے بجائے 20 دن اعتکاف کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر رمضان میں قرآن مجید کا ایک دور جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ کرتے ہیں, اس رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو راؤنڈز قرآن مجید کے ریسیٹیشن کے مکمل کیے. اندازہ ہونا شروع ہو رہا تھا کہ اب قریب اینڈ ہے. رمضان کے بعد 10 ہجری میں ذی الحجہ کا مہینہ آتا ہے, 26ویں تاریخ ہے ذی الحجہ کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے 6 میل دوری پر جہاں پر میقات ہوتی ہے وہاں پر جاتے ہیں. 27ویں ذی الحجہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احرام باندھتے ہیں, اور پھر وہاں سے 9 دن کا سفر ہوتا ہے مدینہ سے مکہ کا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ حج کا سفر طے کرتے ہیں. حج کے ایام کے اندر کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بار بار آتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہم یہ عمل ایسا کر دیے, اور ہم پہلے یہ کام کر دیے, ہم بعد میں وہ کام کیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک کامن سٹیٹمنٹ ہوتا ہے, لا حرج, کوئی پرابلم نہیں ہے. اور یہ ایک بہت بڑا سبق دیتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کا پہلا اور آخری حج کر رہے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کہتے ہیں کہ مجھ سے سیکھ لو حج کے مناسک, اس کے بعد میں تمہارے ساتھ نہیں رہوں گا, شاید کہ نہیں رہوں گا. اور صحابہ آتے ہیں اور حج جیسی کرٹیکل عبادت کے اندر پوچھتے ہیں کہ مجھ سے ایسا ہو گیا, اور آپ ایسا بتائے تھے مجھ سے ایسا ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کئی مرتبہ کہتے ہیں کہ لا حرج, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایک بہت بڑا سبق اسلام کے سلسلے میں, شریعت کے سلسلے میں معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کے اندر کچھ نہ کچھ گنجائش فلیکسیبلٹی کی ہوتی ہے. اتنی بڑی عبادت کے اندر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی مرتبہ لا حرج نو پرابلم کہتے ہیں کہ نہیں ایسا کر دیے چلے گا. لوگوں کو فوراً دھتکار دینا, کہہ دینا کہ اب تو قبول ہونے والا نہیں, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ نہیں تھا. 10 ہجری میں ذی الحجہ کی 9th
तारीख 9 तारीख को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात के मैदान में जमा होते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ करीब 1,00,000 का सहाबा का मजमूआ मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राइट हैंड साइड के ऊपर मक्का के मुहाजिरीन सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लेफ्ट हैंड साइड पे अंसार हैं और दरमियान के अंदर आम वो पूरे सहाबा मौजूद थे जिसकी तादाद करीब करीब 1,00,000 या 1,24,000 तक पहुँचती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मजमूए से खिताब कर रहे हैं। 9 ज़िलहिज्जा की तारीख है, जबल रहमा पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरे हैं, ऊँट पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ के खुतबा देते हैं। और आप सोचिए कि 1,00,000 का मजमूआ है, माइक की फैसिलिटी नहीं है और 1,00,000 को अगर सुनाना है तो कितनी डिसिप्लिन की ज़रूरत होगी। और हम देखते हैं कि सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन इतने डिसिप्लिन के साथ और इतनी पिन ड्रॉप साइलेंस के साथ खुतबे को सुनते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खुतबा, वो तारीखी खुतबा जिसके अंदर इस्लाम के पूरे टीचिंग्स को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके पूरे लुब्बे लुबाब को उसके अल्टीमेटम के तौर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खुतबे में पेश किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देते और बात बात पे थोड़ी थोड़ी देर के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल करते, अला हल बल्लगता, क्या पैगाम मैंने पहुँचा दिया? सहाबा जवाब देते नाम। 6 मरतबा इस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम अरफा के दिन ज़िलहिज्जा की 9th तारीख को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देते हैं। 6-6 मरतबा पूछते हैं अला हल बल्लगता, क्या मैं पैगाम तुमको पहुंचा दिया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर अगले दिन यौम नहर के दिन कुर्बानी के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर से खुतबा देते हैं और फिर से सवाल करते हैं अला हल बल्लगता, क्या मैं पैगाम पहुँचा दिया? सहाबा जवाब देते हैं नशहदु अन्नका क़द बल्लगता व अदैता व नज़हता, हम गवाही देते हैं आपने पैगाम को पहुंचा दिया, आपके सुपुर्द जो अमानत की गई थी उस अमानत को आपने हम तक पहुंचा दिया और हमारे मामलात को आपने दुरुस्त फरमा दिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की गवाही को सुनकर अल्लाह को गवाह बनाते हैं, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाह तू गवाह रहना कि मैंने अपना काम मुकम्मल किया। अरफात के दिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे थे तो खुतबे का आगाज ही इसी अंदाज में किया कि लोगों मेरी बात को गौर से सुन लो, शायद कि इस साल के बाद मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद नहीं रहूँगा। और जब अरफात का दिन मुकम्मल हो का खुतबा मुकम्मल होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आयत की तिलावत फरमाते हैं जो खुतबे से चंद ही लम्हात पहले नाजिल हुई, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आयत को ज़ोर से ऐलान के तौर पर तिलावत करते हैं, अल्यौम अतममतु लकुम व अतममतु अलैकुम नियमती व रज़ीतु लकुम अल-इस्लाम दीना, आज के दिन हमने तुम्हारे दीन को तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया, कंप्लीट कर दिया, तुम्हारे ऊपर जो नेमत हम नाजिल कर रहे थे उसका इतमाम हो गया और तुम्हारे लिए इस्लाम को बहैसियत ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा बहैसियत दीन हमने पसंद फरमा लिया है। ये आयत सुनते ही उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बेअख्तियार रो पड़ते हैं। साहब आके पूछते हैं कि या उमर ऐसा क्यों रो रहे हो? वो कहते हैं कि जब कोई चीज़ बुलंदी पर पहुँच जाती है, बुलंदी के बाद सिर्फ ज़वाल होता है। सहाबा को जवाब समझ में नहीं आता है। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को मालूम था कि ये ऐलान है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से अब रुख्सत होने वाले हैं, और ये आयत की तिलावत थी उसके बाद से 81 डेज बाकी थे जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 ज़िलहिज्जा को, 10 ज़िलहिज्जा को और 11 ज़िलहिज्जा को और बस रिवायत के मुताबिक 12 ज़िलहिज्जा को भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ खुतबे दिए, और बाज़ रिवायत में पूरे तीनों दिन के खुतबे को एक ही खुतबे के तौर पर जमा कर दिया गया। वो खुतबा अपने आप में अगरचे वो आप पढ़ेंगे तो 15-20 मिनट का खुतबा है, मगर आप उसके ऊपर अगर गौर करेंगे तो कई घंटों की दर्स उसके अंदर मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज से वापस लौटते हैं, जहाँ पर उमर रज़ियल्लाहु अन्हु रोए थे वहीं पर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, एक बुटिया और अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, और कुछ सहाबा को इंडिकेशन मिल गया, निशानी मिल गई, समझ में आ गया, इशारा मिल गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब इस दुनिया में ज़्यादा दिन बाकी नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज से जब वापस आते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहदाए ओहद के पास, ओहद के मैदान में जहाँ पर आपके 70 सहाबा 70 शहीद मदफून है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी ज़ियारत करते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर मदीना आते हैं। 10 हिजरी का साल मुकम्मल होता है, 11 हिजरी शुरू होती है, सफ़र का महीना है, 18 और 19 की तारीख है।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मैमूना उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाहु अन्हा के घर में मौजूद है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेहत अब बिगड़ना शुरू होती है। यहाँ से तकरीबन 13 दिन हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलालत में गुजारे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत नासाज रहती, अच्छी होती फिर बिगड़ती जाती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वेडनेसडे के दिन मैमूना रज़ी अल्लाहु अन्हा के घर में मौजूद थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था कि हर अजवाज के साथ, हर उम्मुल मोमिनीन के पास इक्वल टाइम गुजारते, कोशिश करते कि हर एक के हक़ अदा हों और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शेड्यूल के मुताबिक रोज़ाना एक एक उम्मुल मोमिनीन के घर को जाते थे। और ये वेडनेसडे का दिन था जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र की 18वीं या 19वीं तारीख थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मैमूना के घर में हैं, आपकी तबीयत बिगड़ना शुरू होती है। उसके बावजूद भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगले 5 दिन तक अपने मामूल के मुताबिक एक घर से दूसरे घर, अपने एक बीवी के घर से दूसरे बीवी के घर को बराबर जाते ताकि किसी के साथ ज़्यादती ना हो, हर के हकूक़ को वो बराबर पूरा कर सकें। पाँच दिन गुजरते हैं, पीर का दिन है, मंडे है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा के घर पे मौजूद हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत अभी इतनी नासाज हो चुकी थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अब ताकत नहीं थी कि आप एक घर से दूसरे घर को जा पाए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अजवाज मुतहरात को बुलाते हैं और उनसे मशवरा करते हैं और पूछते हैं कि अब मैं अगर आयशा के घर में रह जाऊँ तो क्या किसी को कोई शिकायत है? और पूरे जब इत्तेफाक राय के साथ कहते हैं कि नहीं, हमको कोई मसला नहीं है, आप हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के पास रह सकते हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इत्मीनान के साथ वहाँ पर रुक जाते हैं और यहाँ से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे घरों पर, दूसरे आपके जो कमरे थे वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं जाते हैं। मंडे के दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत इतनी नासाज थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद लाने के लिए इतनी मुश्किल होती कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह और हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अपने कांधों के ज़रिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारा देते हैं। उसके बावजूद भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक कदम ज़मीन पर घिस रहे थे, इतनी वीकनेस के साथ और इतनी नासाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालत है, उस वैसी भी हालत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मस्जिद को आ रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद को आते हैं, मगरिब की नमाज़ पढ़ाते हैं और मगरिब के अंदर सूरह मुरसलात की तिलावत फरमाते हैं, वल मुरसलात उर्फा, और वो आप सूरत को पढ़ें इस गौर के साथ पढ़ें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात के साथ ज़िंदगी में जो आखिरी नमाज पढ़ाई उसके अंदर सूरतुल मुरसलात की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत फरमाई और वो सूरह में बार बार याद दिहानी कि लानत हो उन पर जो यौमुद्दीन का हिसाब किताब के दिन को झुठलाते हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार उस दिन को याद करते हैं और उस दिन की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो एहसास है ज़िम्मेदारी, वो जवाबदेही का इतना एहसास होता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस खौफ में हमेशा रहते, इतना एहसास होता कि हज के मौके पे बार बार सवाल कर रहे हैं, सहाबा से सवाल करते जा रहे हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अगर आयतें पढ़ी जाती कि उस दिन क्या हाल होगा जब अल्लाह पूछेगा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों जारी हो जाती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक दिख जाती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज में सूरतुल मुरसलात की तिलावत फरमाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस हालत में उस नमाज के लिए आए थे, आपके सर पे रुमाल बना हुआ और इतना टाइट कसा हुआ है क्योंकि आपके सर में इतनी शदीद तकलीफ़ थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बग़ैर शिद्दत के साथ में बहुत टाइट रुमाल बांधे बगैर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर नहीं आ पाते, उतना सर पर रुमाल को बांध कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज में आते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस बीबी आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के हजरे में जाते हैं, इशा की नमाज का वक्त होता है, सहाबा इंतज़ार में हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर आएंगे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत इतनी नासाज हो चुकी थी कि अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ नहीं पा रहे हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं क्या लोगों ने इशा की नमाज़ पढ़ ली, तो लोग कहते हैं कि नहीं आपका इंतज़ार है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी मंगाते हैं, वुज़ू करते हैं, गुस्ल करते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बाद फिर
नमाज के लिए जाना चाहते हैं, आप पर वशी तारी होती है, आप बेहोश हो जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर होश आता है, पूछते हैं क्या लोगों ने नमाज पढ़ ली, तो कहते हैं कि नहीं, इंतजार है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी मंगाते हैं, फिर गुसल करते हैं, नमाज के लिए उठना चाहते हैं, वशी तारी होती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर से बेहोश होते हैं। ऐसा 3 मरतबा होता है। बेहोश हो जाना बोलना बहुत आसान है, कि उठना चाह रहे थे बेहोश हो गए। तकलीफ की शिद्दत का एहसास लगा सकते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी तकलीफ में थे, इतनी शिद्दत के साथ आप तकलीफ से गुजर रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार बेहोश हो रहे थे। मेडिकली बोलना भी आसान नहीं है कि बार बार अनकॉन्शियस होते जा रहे थे। बॉडी पे कितना स्ट्रेस था होगा, कितनी तकलीफ में थे होगा, उसका अंदाज़ा होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब अंदाज़ा होता है कि मैं अब नमाज़ पढ़ाने के लिए नहीं जा सकता, तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहती हैं कि अबू बकर से कहो कि वह नमाज़ पढ़ाएं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा नहीं कहती। और तीसरी मरतबा जब होश में आते हैं तो सख्ती के साथ कहते हैं कि अबू बकर से कहो कि वह नमाज़ पढ़ाएं, और आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि नहीं, उनकी आवाज़ बहुत धीमी है और वो अगर कुरान पढ़ेंगे तो रोना शुरू करेंगे, लोगों को उनकी आवाज़ सुने नहीं आएगी। मगर क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सख्ती के साथ कहते हैं, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा नमाज़ पढ़ाने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की दूरअंदेशी देखिए कि वो बाद में कहती हैं कि मैं बहाने इसीलिए बना रही थी कि लोगों को इशारा ना मिल जाए कि ये खलीफा बनना है, और खलीफा के सिलसिले में लोगों में टकराव पैदा हो जाए, इसलिए मैं मेरे वालिद को नमाज़ पढ़ाने के लिए आगे बढ़ने से रोकना चाह रही थी। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा इशा की नमाज़ पढ़ाते हैं, और इसकी बात की 17 नमाज़ें, इशा की नमाज के साथ 17 नमाज़ें ऐसी थीं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत के बगैर, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में मौजूद हैं, मगर 17 नमाज़ें ऐसी सहाबा पढ़ते हैं जिसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामत के लिए आगे नहीं आ सकते। 3 दिन ऐसे गुजरते हैं, 17 नमाज़ें हो जाती हैं। थर्सडे का दिन होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जोहर की नमाज में बाहर निकलते हैं कि सहाबा भी नमाज में हैं, और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर पीछे हटने की कोशिश करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब आ गए हैं और अब वो इमामत करेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा करके अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा को रुकाते हैं, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा के बाजू बैठ जाते हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारे करते जाते हैं, उसको अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा फॉलो करते हैं, और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा के पीछे सहाबा पूरी नमाज ख़त्म करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थर्सडे की उस जोहर की नमाज के बाद अपनी ज़िंदगी का आखिरी खुतबा देते हैं और सहाबा से बहुत सारी नसीहतें करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुतबा शुरू करते हैं तो पहला सवाल लोगों से ये करते हैं कि या अय्युहन नास, ऐ लोगों, मैं तुम्हारे लिए कैसा नबी था। आप सोचिए कि कितना जिम्मेदारी का एहसास था कि बार बार वही सवाल, और फिर लोगों से पूछ रहे हैं कि ऐ लोगों, मैं तुम्हारे लिए कैसा नबी था, और हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आँखों से नहीं देखा, मगर हम भी गवाही दे सकते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बेहतरीन इंसान और हमारे लिए रहमत बनकर इस दुनिया में आए थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उस खुतबे में कहते हैं कि एक आदमी था जिसको अल्लाह ताला ने 2 चॉइस दिए, एक ये कि वह दुनिया को पसंद करे तो दुनिया हासिल कर ले, नहीं अगर वो अल्लाह से मुलाकात चाहता है, दूसरी ज़िंदगी चाहता है तो वो उसको दे दी जाएगी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि उस आदमी ने दूसरे चॉइस को एक्सेप्ट कर लिया। ये सुनते ही अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा फिर रोना शुरू करते हैं। लोगों को ताज्जुब होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई एक आदमी की बात कर रहे हैं, इसमें रोने की क्या बात।
मगर अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को अंदाज़ा हो गया था कि नहीं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने आप के बारे में बात कर रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया को पसंद नहीं किया और इस चॉइस को कि वो अल्लाह से मुलाकात करना चाहते हैं उसको कबूल किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उस खुतबे के कई सारे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसीहत करते हैं आखिर में फिर सहाबा से कसम का के सवाल करते जाते हैं कि अगर तुम में से कोई है जिसका हक मैंने मारा है या तुम में से अगर कोई है जिस पर मैंने ज़्यादती की है वो आज आए और मुझसे बदला ले ले और क़यामत के दिन मुझे इसका हिसाब देना ना पड़े। वो रसूल जिसने कभी अपना हाथ किसी पर गैर ज़रूरी नहीं उठाया सिवाय अल्लाह के रास्ते में जंग के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हाथ उठाया, उसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी इंसान पे किसी जानवर पे कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ नहीं उठाया, ज़्यादती नहीं की। मगर आप देखिए कि कितना एहसास था कि सहाबा से पूछ रहे हैं, कसम खा के कह रहे हैं कि अगर कोई है जिस पर मैंने जुल्म किया जिसका हक मेरे पास है जिस पर ज़्यादती हुई वो आए और मेरे पास से वो उसका बदला ले ले, मैं उसका बदला आखिरत में नहीं दे सकता, नहीं देना चाहता। और हम में से ऐसे कितने लोग हैं जो लोगों पर ज़्यादती किए हैं, लोगों से कुछ ना कुछ लिए हैं और वापस नहीं लौटाते हैं, लोगों की अमानतें हैं, लोगों पर ज़्यादती की अपनी ज़बान से अपने आमाल से, और हम इतना बेफिक्र रहते हैं कि हमारे लिए जन्नत गारंटी है। और सोचिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है, किसी पर कोई किस्म का जुल्म नहीं किए और लोगों से बार बार सवाल कर रहे हैं। 3 मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खा के कहते हैं कि है कोई तो आओ और बदला ले लो और कोई नहीं उठता। 3री मरतबा एक बुज़ुर्ग जिनके कपड़े बहुत रेशेदार थे वो उठते हैं और कहते हैं कि फिदा का अभी वमी या रसूलुल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, अगर आप कसम खा के बार बार नहीं कहते तो मैं नहीं उठने वाला था। उकाशा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि या रसूलुल्लाह, जंग के उस मैदान में जब आप सब सीधी कर रहे थे तो आपने एक लकड़ी से मेरे सीने पे मारा और मुझे उसका बदला चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को फौरन घर भेजते हैं, फातिमा के पास जाओ उसके पास वो लकड़ी है और वो लकड़ी का डिस्क्रिप्शन देते हैं कि वो लकड़ी लेकर आओ। और बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु घर जाते हैं, लकड़ी मांगते हैं, हज़रत फातिमा पूछते हैं कि किसने लकड़ी मांगी, क्यों मांगी, तो बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदला लेना चाहता है। हज़रत फातिमा हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु उनको भेजते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ठहर जाओ और किसी को हाथ लगाने नहीं देना। वो लकड़ी लेकर आते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उकाशा रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ में वो लकड़ी थमाते हैं। अब सोचिए कि सहाबा ऐसे हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद मोहब्बत करते हैं, सिर्फ नातों और नारों की हद तक नहीं है, वाकई में अपनी ज़िंदगी लगा दी थी, वैसे सहाबा का मजमुआ है। और आप सोचिए कि अगर कोई मारना चाह रहा है तो सहाबा तो खामोश बैठने वाले नहीं थे। अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ठहरते हैं और कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम टच भी नहीं करोगे, अगर मारना है तो मुझे मारो, बदला मुझसे लो। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु भी ठहरते हैं कि बदला लेना है तो मुझसे लो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम छुओगे भी नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि इम्जी या अबू बकर वानता या उमर, ए अबू बकर उमर बैठ जाओ। फ़तारफ़ अल्लाहु अज़्ज़ा वजल मकानकुमा व मकामकुमा, कि अल्लाह तुम्हारे मकाम को तुम्हारे मकान को खूब जानता है, बैठ जाओ। कि तुम्हारी जो मोहब्बत है तुम्हारा जो कमिटमेंट है अल्लाह को खूब मालूम है, अब कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, अब कुछ सबूत देने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी जो शदीद मोहब्बत है उसका एहसास है, अरफ़ अल्लाह अज़्ज़ा वजल अल्लाह को तुम्हारा मकाम खूब मालूम है, अब कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, बैठ जाओ। अली रज़ियल्लाहु अन्हु ठहरते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि इम्जी अली बैठ जाओ। हसन और हुसैन सहाबा ठहरते जाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिठाते जाते हैं और सबसे ये कहते हैं कि फ़क़द अरफ़ अल्लाह अज़्ज़ा वजल मकामकुमा, कि अल्लाह तुम्हारे पोजीशन को तुम्हारे मकाम को तुम्हारी मंजिला को खूब जानता है, कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है। और हम ऐसी मोहब्बत करते हैं और हम समझते हैं कि हम बहुत कुछ प्रूफ कर दिए, हम नारे लगा के जलसे करके तफरीक करके समझते हैं कि हमने मोहब्बत का प्रूफ दे दिया,
दलील दे दी। मगर ये वो सहाबा हैं जो अपनी ज़िंदगी लगा दी और उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौके पे सर्टिफिकेट दे रहे हैं कि तुम्हारे मकाम को खूब जानते हैं, अब कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, तुम उस मकाम तक पहुँच गए हो कि अब तुम्हारी मोहब्बत के सिलसिले में कुछ दावों की, कुछ और प्रूफ की, कुछ और दलील की ज़रूरत नहीं है। हम हमारी ज़िंदगी पर गौर करें कि हम क्या उस मकाम तक पहुँच सके हैं, क्या हम बोल सकते हैं कि नहीं मोहब्बत हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम बहुत मोहब्बत करते हैं और इसकी दलील ये है कि हम ये और ये और ये काम करते हैं। बदकिस्मती से हमारी मोहब्बत की दलील सिर्फ कुछ जलसे और कुछ नारे और कुछ रैली में हो जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उकाशा रज़ी अल्लाह अन्हु को जब लकड़ी थमाते हैं तो उकाशा कहते हैं कि या रसूलल्लाह उस मौके पर मेरे सीने पर कपड़ा नहीं था, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौरन कपड़ा हटाते हैं कि बराबर का हिसाब हो जाए, आखिरत के मैदान में मुझे हिसाब देना ना पड़े। और उकाशा रज़ी अल्लाह अन्हु मौका पाते ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने को बोसा ले लेते हैं। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि ये क्या कर रहे हो, वो कहते हैं कि मेरी मजाल के मैं आपको तकलीफ पहुँचाऊँ, मुझे मौका मिला कि बोसा ले लूँ तो मैंने बोसा ले लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सारी नसीहतें करते हैं, ख़ास तौर से कहते हैं कि बनी इसराइल की ये बहुत बड़ी बुराई थी कि उन्होंने अपने नबियों की खबरों को इबादतगाह बना ली, मेरी मज़ार को हरगिज़ सजदेगाह नहीं बनाना, और ऐसे बहुत सारी नसीहतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस अपने रूम में जाते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंडे का दिन है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थर्सडे से मंडे तक मस्जिद में अभी नहीं आए थे, जोहर की नमाज़ में आए थे थर्सडे को और उसके बाद से फिर सहाबा फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देख पाए थे, और सहाबा का पूरा मजमूआ है अतराफ़ में मस्जिद के, सिर्फ वहीं पर फिर रहा है कि अगर कुछ मदद है तो हम फ़ौरन वहाँ पर अवेलेबल रहें, अपने सब काम छोड़ के सिर्फ मस्जिद नबवी के अतराफ़ में घूम रहे हैं कि कुछ ना कुछ दीदार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो जाए। फजर की नमाज़ होती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज में अपने कमरे का पर्दे को उठाते हैं। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हमें इतनी बेचैनी हो गई थी कि खरीद था कि हमारी नमाज़ें टूट जाएं, कि नमाज में जो फील्ड ऑफ विज़न होता है करीब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमरे का पर्दा उठता हुआ सहाबा देख रहे हैं और इतने खुश हो गए कि हम इतने दिन से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, लेकिन सिर्फ 3 दिन हुए थे, और बेचैन है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतने दिन से नहीं देख पाए हैं और इतना खुश हो रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में हमारे साथ जुड़ने वाले हैं, इतना बेचैन नमाज होंगे कि करीब था कि नमाजें टूट जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं और मुस्कुराते हैं और उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर्दे को छोड़ते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने कमज़ोर हो चुके थे कि वो पर्दा भी बराबर से गिर नहीं पाता। ये आखिरी मरतबा था जब सहाबा रिज़वानुल्लाहि तआला अजमईन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक को देखा, वो जो पर्दा उठाना था, वो जो मुस्कुराना था। गौर करिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस मौके पर मुस्कुरा रहे हैं, अपने उम्मत के लोगों को देख रहे हैं कि फजर की नमाज में मशगूल हैं तो मुस्कुरा रहे हैं कि ये मेरी लिगेसी है, ये है जो मैं छोड़ कर जा रहा हूँ, ये वो लोग हैं जो नमाज को क़ायम कर रहे हैं, और वो लोग जो नमाज को क़ायम करने वाले हैं वो ज़रूर इकामत दीन का भी काम करेंगे, ये वो काम करेंगे जिस मिशन को मैं लेकर इस दुनिया में आया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन लोगों को देखकर मुस्कुरा रहे हैं। हम हमारी ज़िंदगी पर गौर करें, अगर इस दुनिया का पर्दा उठे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी ज़िंदगियों को देखे, हमारी फजर की नमाज़ों को देखे, फजर में हमारी मस्जिदों को देखे, हमारे पड़ोसियों के साथ मामलात को देखे, तो क्या वो मुस्कुरा पाएंगे? क्या हमारी ज़िंदगी, क्या हमारा अमल ऐसा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको देखें और तकलीफ के बावजूद भी मुस्कुराएं कि ये मेरी उम्मती हैं, ये मेरे काम को लेकर आगे बढ़ेंगे? हाँ, क्या हम उस पोजीशन में हैं? क्या हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस लीगेसी को पूरा कर सकते हैं? हमको गौर करना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दा छोड़ते हैं, दोपहर का वक्त आते आते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत और ख़राब होती जाती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर कपड़ा सर पर डालते हैं, फिर निकालते हैं, फिर डालते हैं, फिर निकालते हैं, पानी करीब में था, पानी में हाथ डालते जाते हैं, चेहरे पे पानी मलते जाते हैं। अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु मिसवाक के साथ कमरे में दाखिल होते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों को देख कर आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा समझ जाती हैं कि आप मिसवाक करना चाह रहे हैं। उस मिसवाक को लेते हैं, उसके पीछे के साइड को आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अपनी
दांतों से चबा कर नरम करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिसवाक देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दांतों को, अपने मुंह को साफ करते हैं, पानी से बार बार मुंह मल रहे हैं, बार बार नसीहत कर रहे हैं, नमाज और अपने जो गुलाम तुम्हारे साथ हैं उनके हुकूक पूरे अदा करना, औरतों के साथ में अच्छा सलूक करना, औरतों के हुकूक पूरे करना, नसीहतें करते जा रहे हैं। हज़रत फ़ातिमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत को देख के कहती कि या अल्लाह कैसी तकलीफ़ के अंदर हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि इसके बाद में कोई और तकलीफ़ तुम्हारे बाप को नहीं होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंडे के इस दिन फजर की नमाज, जोहर की नमाज के करीब करीब, पहली रबीउल अव्वल या दूसरी रबीउल अव्वल की तारीख है और बाज़ रिवायत के मुताबिक 12 रबीउल अव्वल की तारीख है, जब इतना बड़ा सदमा इस उम्मत को पेश आया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी में हाथ डालते जा रहे हैं, उठाते जा रहे हैं और आखिरी मरतबा अपना हाथ उठाते कहते हैं अल्लाहुम्मा रफ़ीक़ल आला, ए अल्लाह जो सबसे आला सबसे बुलंद दोस्त है उसकी तरफ मुझे जाना है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ वहीं गिर जाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र के 81 डेज थे जिसको मुख्तसर अंदाज में आपके सामने पेश करने की कोशिश की गई। इसमें बहुत सारे सबक हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूरे मिशन के आखिरी अय्याम हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए इन्नल आमाली खवातिमु आमाल का जो पूरा लुब्बे लुबाब होता है उसके कंक्लूजन के अंदर नज़र आता है। ये वो पूरे 23 ईयर्स के मिशन का कंक्लूजन था और इसमें बहुत सारे सबक हैं जो हमको लेना है। यही तारीखों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से रुखसत होने का सबसे बड़ा सानहा जो सिर्फ मुसलमानों को नहीं बल्कि पूरी कायनात को फेस करना पड़ा और बदकिस्मती से उसको हम सेलिब्रेट करते हैं। अखूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन।